अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। अज दोबारा आया से अपने चाचा कले पास ते यार अपनी कणक माशाल्लाह हुण तो पक्की खड़ी है। दूजा आजकल गर्मी भी चंगी अच्छी खासी पौंदी भी है। अच्छा व्यूअर्स, कहीं गन्ना शन्ना खावना है तो अपनी कमान दे आ गई हो ते कल कमान दे मजदूर आते ट्राली लोड कर गए या गन्ना इत्थों लभना पौंदा। अच्छा ए पे चलो जी, गन्ना अच्छा लभ गया अपने को खाने वास्ते या तुसें खाना तो आ भी था। अच्छा व्यूअर्स, तकरीबन ना 4-5 दिन पहले ना स्प्रे शुरू की असें सामने वो जरा डेरे दे नजर पे इत्थों शुरू की असें ते अज ये आखिरी 4 एकड़ तकरीबन रह गए ने, हुण मुकम्मल थी वैसे तो स्प्रे थोड़ी खत्म थी वैसे।